सो व्हाट्सअप गाइस, बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो। आप देख रहे हैं आपका अपना एएस गेमिंग पॉइंट। सो आज के गेम में हम कर रहे हैं पबजी मोबाइल लाइट का वो जो अपडेट आया था, मतलब बहुत पहले आया था, लेकिन मेरे को मन करा आज खेलने का, तो मैं आज ये खेलने जा रहा हूँ। गाइस यहाँ से तो पहुँच नहीं पाते ऊपर, लेकिन मज़ा आता है। आगे ऊपर ये ले लिया है क्या कपड़ा। सो ट्रिक ये भी एक है। उनका थोड़ा लैग आएगा फ़ोन, तो मत करना कुछ। गाइस प्लाइलेट प्लाजा पे भी बहुत जन गए रहेंगे। को स्टेडियम पे जाने का है, हेलीकॉप्टर लेने का है। स्टेडियम पे 2 बंदे अपार्टमेंट की तरफ नहीं गए, हेलीकॉप्टर के पास ही की गारंटी है हेलीकॉप्टर लेंगे इन लोग। तो मैं क्या करता हूँ, उसके ऊपर बॉम्ब डाल देता हूँ। आरपीजी मिल जाए, आरपीजी मिल जाए, आरपीजी। सो इस बंदे को तो मैंने नॉक कर दिया। मेरे को अभी भी ये नहीं पता चल आरपीजी कौन चला रहा है। मेरे को मेरा बंदा चला रहा है कि कौन चला रहा है। मेरे को लगा कि इसका टीममेट रिवाइव देगा, तो मैं जाके देखता हूँ। तो इसका टीममेट तो रिवाइव भाग गया, तो इसको छोड़ो। लेकिन रॉकेट लॉन्चर है, आरपीजी कौन चला रहा है भाई। बीआरडीएम। तो ये इसको तो मैंने ख़त्म कर ही दिया। हाँ भाई, रिस्की बंदे बहुत। मेरे बंदे ने एक और बंदे को नॉक करा। ओ भाई, आरपीजी चली इन लोग के ऊपर, गारंटीड। आरपीजी की एमओ। 6x लेके का इस फ़ायदा है नहीं। ओम रहती तब मज़ा आता। ओम भी मिल जाएगी, ट्राई करेंगे ओम का भी। हाँ, पर अभी भी टेंशन नहीं अपने को। इस बंदे के पास भी आरपीजी था। देखो गाइस, थोड़ा लैंग हो रहा है। ये गन मेरे को चाहिए थी, ये वाली। सो छोड़ो इसको। अरे इसकी तो, पर इससे उतना हेल्थ नहीं, इससे उतना हेल्थ नहीं गया यार। मेरे में आ नहीं रहा, क्या हो रहा है। मेरा बॉक्स का आ ही नहीं रहा। अच्छा, मेरे को स्कोप बंद करना पड़ेगा ना। वही सोचो, मेरा बॉक्स का क्यों नहीं आ रहा। आरपीजी में 6x लगता है क्या। मैं 6x लगा देता हूँ आरपीजी में। अरे यार, मैंने ड्रॉप कर दिया। ओह नो।
नाले से असली यार का आरपीजी में मेरा स्कोप का को नहीं लग रहा यार। खाली फुकड़ कौन चल रहा है। गाइस मेरा आरपीजी का बहुत दिमाग खराब हो रहा है मेरे को। ओ नो, अबे मेरे को मत मार। भाई मेरा बंदा सचमुच पागल हो गया। रियली मैड, ही इज गॉन मैड यार। बीआईडीएम भी रोते रोते जाएगी पर चलना तो पड़ेगा। अबे आजा अंदर, खोली फुकड़ मरेगा। अबे क्यों मौत को नसीब कर रहा है। सो हाँ गाइस, मैं बात नहीं कर रहा आपसे। ये इसमें ऐसा हो गया ना, बीआईडीएम तो अंदर आ गए ठुका। बग्गी यहाँ पे कौन खड़ी कर दिया यार। अबे रुक जा, क्या है यार। बक, मन कर रहा है आरपीजी डाल दूँ सीधा अंदर। छोड़ो, कोई गल नहीं। अच्छा तो मैं इसके पीछे पीछे जाऊँगा ना, मेरे को सही है। अच्छा वो इधर फुटप्रिंट है, इसके लिए गया वो। अबे पहले देख के तो मारा कर। अच्छा आरपी इसको मारा, मार मार मार। और मेरे टीममेट्स तो बहुत अच्छे भाई, लेकिन आइकन की एमओ चाहिए थी, नहीं रहा एमओ इसकी। भाई हेलीकॉप्टर नहीं दिख रहा। भाई जोन में जाने का, सामने बंदा नहीं रहेगा। चलो कुछ नहीं। सो गाइस, सबसे बात कर लेता हूँ। तो आपको गेम पे अच्छा लगा है तो चैनल को लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करना। नहीं है बंदा, नहीं है, नीचे मत लाओ, नीचे मत जा मत जा मत जा। हाँ देखो, मेरे गया वो बंदा, बग्गी लेके भाग गया। मेरे को लग रहा है उधर टीम रश करेगी। अरे भाई क्या यार, उससे अच्छे तो वही जा रहे, भाग रहे।
सो गाइस अभी तो 11 मिनट ही हुए हैं उस स्ट्रीम पे, मालूम नहीं ओ नो। बॉट बॉट यू हैव टू डाई विथ माई। लेकिन भाई मेरे को मारा कैसे इसने, तूने मारा कैसे? अभी भी कोई मार रहा है बियाडिया में से, मेरे को फर्क नहीं पड़ रहा भाई कौन मार रहा है। फुटप्रिंट तो आजा। एक नंबर नॉक, 2 नंबर नॉक, क्या हो गया क्या? गाइस मेरे को नहीं लग रहा हम लोग चिकन डिनर पा पाएंगे इस मैच में। सो तो भी मैं इसमें तो 6x भी नहीं लग रहा है यार। इसके भगवान लग जा। नहीं लग गया, आया। सो गाइस बंदा आएगा ज़रूर। उसके पहले मेरे को कोई पीछे से ना देते। एक बंदा को तो मैंने नॉक करा, उसको तो किल मिल जाएगा। 3 किल हो चुका है। पर अभी तक आया नहीं बंदा साला। बीआरडीएम जोन में जाओ, जोन में जाओ, जोन में जाओ। ओ बीआरडीएम आ रही है। ओ नो। पूरी स्क्वाड है इन लोग की। गाइस बंदे कुत्ते बना के मार रहे हैं। कुछ भी नहीं समझ में आ रहा मेरे को, सिर्फ ही खेलने का है। तो गाइस चिकन डिनर ऑफ कोर्स लिए सही हो गाइस। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर देना भाई। चिकन डिनर मारो। सो गाइस हम लोग मिलते हैं आपको एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
अरे यार, बाय बाय गाइस।